ये है दोस्त सारे गेयर। ये इनपुट शाफ्ट है और ये आउटपुट शाफ्ट है दोस्त। तो इनपुट शाफ्ट को पहले फिटिंग करेंगे दोस्त। इस तरह से इसमें कोई वाशर नहीं देना है और इसको इस तरह से ऐसे फिटिंग करना है दोस्त। और उसके बाद इसको लगाना है दोस्त वाशर, और इसमें पुश लगाना है दोस्त, और इसमें छोटा वाला गेयर और इसमें वाशर छोटा वाला। ये कंप्लीट हो गया दोस्त इनपुट शाफ्ट। और ये है आउटपुट शाफ्ट दोस्त। इसको इस तरह से लगाएंगे दोस्त तो ये फिटिंग नहीं होगा, और इसमें कोई वाशर देने की कोई ज़रूरत नहीं है दोस्त। और इसको ऐसा लगाएंगे दोस्त तो ये फिट हो जाता है। और इसमें वाशर देंगे दोस्त, और इसमें पुश देंगे दोस्त, और ये गेयर इस तरह से इसको लगाना है दोस्त गेयर को। और इसमें वाशर देना है दोस्त, और इधर पुश देना है दोस्त। और इसमें कोई उल्टा सीधा नहीं है दोस्त। इसको इस तरह से ये लग गया दोस्त। ये कंप्लीट हो गया दोस्त। ये आउटपुट शाफ्ट है और ये इनपुट शाफ्ट दोनों कंप्लीट हो गए दोस्त। गेयर बॉक्स अब इसको पल्ले में फिटिंग करेंगे दोस्त। और ये सारा रखा हुआ है सामान, इसको फिटिंग करेंगे दोस्त। वीडियो में दिखाएंगे दोस्त आगे, और पूरा एक एक फिटिंग करेंगे। क्रैंक में बेयरिंग लगाएंगे दोस्त। ये कंपनी का है, स्टील ब्रिड कंपनी का बेयरिंग लगाएंगे इसमें 6201। इस तरह से बिठाना है दोस्त। ये बैठ गया है। इसमें एनआरबी का बेयरिंग लगेगा और आरएमपी का है और एनबीसी का बेयरिंग है। इसमें चारों बेयरिंग बदलेंगे दोस्त और चारों बेयरिंग लगाएंगे। इसमें बैठ गया दोस्त। इसको देख लेना है फ्री है कि नहीं। अब इसमें आउटपुट और इनपुट शाफ्ट फिटिंग करेंगे गेयर का। ये है आउटपुट और ये है इनपुट शाफ्ट। ये लग गया दोस्त। अब इसमें गेयर नाल लगाएंगे दोस्त। और गेयर नंबर लगाएंगे दोस्त। ये ऐसा लगेगा दोस्त। और ये गेयर नाल ये आउटपुट शाफ्ट का है और ये इनपुट शाफ्ट का है। तो इसको लगा लेता हूँ दोस्त। ये पिन को ऐसा फंसाना है दोस्त।
इसमें छोटा वाला, और इसमें बड़ा वाला लगाना है दोस्त। जी पिन लगेगा इसमें बड़ा वाला, बड़ा लगेगा पिन। और इसमें छोटा वाला पिन लगेगा दोस्त, इस तरह से। ये दोस्त कंप्लीट हो गया दोस्त, ये न्यूट्रल की पोजीशन में है अभी। तो इसमें क्रैंक फिटिंग करेंगे दोस्त। तो इसमें एनआरबी का बैरिंग डाला हूँ दोस्त, इसमें डलवा के लाया हूँ, ये एनआरबी का बैरिंग। और इसका बैरिंग ये है, इस साइड वाला बैरिंग ये है दोस्त। तो इसको फिटिंग कर लेता हूँ दोस्त यहाँ पर। दोस्त इस तरह से इसको बैठा लेना है क्रैंक को। अब इसमें पेस्ट लगाऊंगा, और पेस्ट लगाने के बाद पल्ला लगाऊंगा दोस्त। और इनमें भी बैरिंग फिटिंग कर लेना है दोस्त। आगे दिखाता हूँ और वीडियो में दोस्त। इस तरह से इसको लगा लेना है दोस्त, पेस्ट को अच्छे से, ताकि ऑयल लीकेज ना करे यहाँ से। इसमें पैकिंग नहीं देता। ये लग गया दोस्त। अब इस पल्ले में बैरिंग लगाएंगे दोस्त। तो बैरिंग लगा लेता हूँ दोस्त, उसके बाद आगे दिखाता हूँ। इस तरह से इसमें बैरिंग बैठाने के बाद इस तरह से वाशर के तौर से ये काम करता है। और 10 नंबर का का नट लगता है इसमें। इसको लगा लेंगे दोस्त। दोस्त ये उसको इस तरह से लगाना है इसको, और इसमें पल्ला को लगाएंगे दोस्त इस तरह से। इस तरह से लग गया दोस्त। अब इसमें 10 mm का नट लगेगा दोस्त। अब इसको कसेंगे दोस्त, 10 mm का नट। इस तरह से बोल्ट लग गए दोस्त, यहाँ पर, यहाँ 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 यहाँ। अब ये लगाएंगे दोस्त। सभी में लगा लेता हूँ दोस्त। इसमें भी 10 mm का नट लगेगा दोस्त। इसको इस तरह से फुल टाइट करना है दोस्त।
ये हो गया दोस्त फुल टाइट। एक शाफ्ट लगाएंगे दोस्त इसका। एक एक पट्टी है दोस्त, इसको भी लगा लेते हैं दोस्त। इसमें दोस्त किक शाफ्ट लगाएंगे दोस्त इस तरह से। इस तरह से फिटिंग हो गया दोस्त। अब इसमें किक वाला गरारी डालेंगे दोस्त, गेयर। इसमें वाशर रहेगा दोस्त, और ये सीधा है दोस्त और ये उल्टा है, तो इसको ऐसा डालेंगे दोस्त। और इसमें पुश रहता है दोस्त इसमें, और ऊपर से फिर वाशर। उसके बाद लॉक लग गया दोस्त इसमें। इस तरह से ये बैठ गया है। ये गियर पट्टी लगाएंगे दोस्त। वाशर को स्प्रिंग के बीच में डालेंगे, और इसका नट 10 mm का है। इस तरह से इसको कसना है दोस्त। इस तरह से इसमें पिन लगाना है दोस्त। इस तरह से ये लग गया दोस्त। अब इसमें 10 mm का नट लगेगा दोस्त। गियर शाफ्ट फिटिंग करेंगे दोस्त। गियर में वाशर रहता है दोस्त इसमें, गियर शाफ्ट में। इस तरह से इसको लगाना है। फुट शाफ्ट में ऑयल सील लगाएंगे दोस्त। इसमें ऑयल लगा लेना है दोस्त, इसमें ऑयल सील में। इस तरह से इसको लगाएंगे। इसमें 2 डाबर बोल लगाएंगे दोस्त, और ऑयल पंप फिटिंग करेंगे। इस तरह से ऑयल पंप फिटिंग हो गया दोस्त। इसमें बुश लगाएंगे और कटोरा फिटिंग करेंगे दोस्त।
इसमें चाबी लगा लेंगे दोस्त। ये इस तरह से फिटिंग होगा दोस्त। ये हो गया दोस्त फिटिंग। ये गियर को ही फिटिंग करेंगे। ये फिटिंग हो गया दोस्त गियर। अब इसमें कटोरा लगाएंगे इस तरह से। ऑयल पंप का गरारी लगाएंगे। इसको इस तरह से लगाना है दोस्त। ये ऐसा ही रहेगा। इसमें वाशर 4 हैं, लेकिन ये आएगा इसमें। इसमें हब सेंटर डालेंगे दोस्त। MK का हब सेंटर है और क्लिच प्लेट भी MK का है। इसमें ऊपर करता हूँ इसको। इस तरह से ये इस तरह से दोस्त हब सेंटर। और पुराना वाला हब सेंटर दिखाता हूँ दोस्त। इस तरह से हो गया था हब सेंटर, घिस गया था यहाँ पर और दोनों खराब है। अब इसमें क्लिच प्लेट फिटिंग करेंगे दोस्त। क्लिच प्लेट फिटिंग करता हूँ दोस्त। इस तरह से इसको लगाना है और इसमें ये चिकना है और ये खुरदुरा है और इस खुरदुरा को ऊपर करना है दोस्त। इसी तरह से क्लिच प्लेट को जमाना है दोस्त। ये खुरदुरा है और ये चिकना है दोस्त। इसी तरह इसको भी लगाना है दोस्त। ज़्यादा हिंदी इंग्लिश तो बनता नहीं बोलते, लेकिन ये लग गया दोस्त। अब सेंटर को लगाएंगे। इस तरह से इसको जमाना है दोस्त। ये जम गया। अब इसमें फिटिंग करेंगे। एक क्लिच प्लेट इसमें रखना है दोस्त। इसमें 3 रहेंगे, इसमें एक रहेगा। इसको यहाँ पर ये हो गया। अब इसमें नट लगाएंगे दोस्त। इस तरह से पुलर लगाना है दोस्त। ये और इसमें गन की मदद से कट से स्प्रिंग लगते हैं। ये प्लेट है अब सेंटर वाला। दोस्त SKY का बैरिंग लगा रहा हूँ दोस्त। ये भी बैरिंग खराब हो गया था। इस तरह से प्लेट में बिठा लेना है। प्लेट में बैठ गया दोस्त। इस तरह से फिटिंग हो गया। बैलेंसर फिटिंग करेंगे।
छोटा वाला वाशर लगेगा दोस्त, इसमें नट रहता है। तरह से इसमें ऑयल पंप का गराज निकाल लेना है दोस्त, और इसमें कपड़ा लगाएंगे। यहाँ पर कपड़ा लगा के इसको कसेंगे। इसको मैं टाइट कर देता हूँ। इसको फिर से लगा देना दोस्त, इस तरह से। इसमें पैकिंग लगाएंगे। इस तरह से इसको लगा देते हैं। ये सेम कंपनी का पिस्टन है दोस्त, 840 रुपये का। इसमें रिंग फिटिंग करेंगे, लॉक फिटिंग करता हूँ इसमें। इस तरह से ये लॉक फिटिंग हो गया। ये सलेंसर साइड जाएगा और ये कार्बोरेटर साइड। जाली वाला रिंग है दोस्त, ऑयल रिंग। इनमें रहेगा दोस्त, ये इसका कट यहाँ पर रहेगा। ये बाहर करेंगे दोस्त। एक कट यहाँ पर रखेंगे दोस्त इसका। एक कट यहाँ पर आ गया दोस्त। दूसरा कट यहाँ पर रखेंगे। दूसरा कट यहाँ पर। ऑयल वाला रिंग, जाली वाला रिंग का कट यहाँ पर, ऑयल वाला रिंग का यहाँ पर और यहाँ पर। अब टॉप 2 लगाएंगे। इसका कट यहाँ पर रहेगा दोस्त। ध्यान दें, इसमें नंबर ऊपर रहता है, इसको नंबर को ऊपर रखेंगे। और ये टॉप 1 है, टॉप 1 को यहाँ पर रखेंगे। रिंग फिटिंग हो गया दोस्त। इसमें लगाना है क्रैंक में। इसमें थोड़ा ऑयल लगा लेते हैं। यहाँ पर कपड़ा रख लेंगे ताकि लॉक नीचे गिरे ना।
तरह से लग गया इसका लॉक। इसमें ऑयल डालते हैं थोड़ा थोड़ा। दोस्त पैकिंग लगाएंगे इस तरह से। में बूंद ना लगाएं तो ही अच्छा है। कई मिस्त्री क्या करते हैं, बूंद लगा देते हैं और ये पैकिंग निकल जाता है बाहर, इसलिए बूंद नहीं लगाना चाहिए इसमें। इसमें ऑयल डाल के सिलेंडर किट को लगाना है। इसमें लग गया दोस्त। इसका हेड ग्राइंडिंग हो गया है। इसको वाल को फिटिंग करेंगे। हेड का वाल फिटिंग करते हैं दोस्त। इस तरह से नीचे कटर रखना है। स्प्रिंग भी ध्यान से लगाएं दोस्त। इधर ज़्यादा गैप है स्प्रिंग का, इधर कम है, तो कम साइड में इसको लगाते हैं। इस लॉक को लगाने के लिए एक छोटा सा टूल बनाया हूँ दोस्त मैं जुगाड़ से, और इसके लिए पन्नी लगेगा। इस पन्नी में इस तरह से इसको करना है। ये आसानी से लग गया दोस्त लॉक इसका। दूसरे को भी इसी तरह से लगाना है। ये भी लग गया दोस्त। इस तरह से आप इसको लगा सकते हो। और इसका रॉकर है, कैम शाफ्ट है। एक कैम शाफ्ट नया डालेंगे इसमें, और पुराना वाला ये है कैम शाफ्ट, जो कि इसका बेयरिंग ख़राब हो गया है, तो इसमें नया ही चेंज कर दूँ मैं। पल्ले में ऑयल सील लगाएंगे दोस्त, और लगा दिए इसमें। इस तरह से इसमें लॉक होता है। इसमें ऐसे लगाएंगे इसको। इसमें ऑयल फिल्टर फिटिंग करेंगे दोस्त। इस तरह से लगता है। क्लिच वाला पल्ला फिटिंग करेंगे इसमें। दोस्त टाइमिंग चेन डालेंगे। इसके प्राइस रोलन कंपनी का है।
इस तरह से। इस तरह से इसको लगाना है दोस्त। अब इसमें गाइड फिटिंग करेंगे। इस तरह से ये गाइड वाला पट्टी लगाएंगे। इसमें 10 mm का बोल्ट रहता है। इस तरह से इसको टाइट कर देंगे। ये हो गया दोस्त टाइट। अब इसमें ये लगाएंगे दोस्त। इसमें स्प्रिंग लगता है इस तरह से। इस तरह से इसको टाइट कर देंगे। 8 mm का नट लगता है इसमें। ये हो गया दोस्त टाइट। ये वाला भी गाइड लगाएंगे इसमें इस तरह से। इसमें टावर बोल लगा हुआ है। और इसमें दोस्त हेड फिटिंग करते समय मैं इसका वाल सील नहीं बोला था, लेकिन इसमें वाल सील भी लगाया हूँ नया मैं। ये इसका पैकिंग। इसमें थोड़ा थोड़ा बूंद डालेंगे, पेस्ट लगाएंगे। उसके बाद इस तरह से इसमें बूंद लगा लेना है। ये लग गया दोस्त। इस तरह से लगेगा। अब इसमें हेड को लगाते हैं दोस्त। इस तरह से दोस्त ये फिटिंग हो गया दोस्त। अब इसमें रॉकर और कैम शाफ्ट फिटिंग करेंगे। इसमें
इस तरह से। और ये टाइमिंग मिलाएंगे, इसका टाइमिंग चेन लगाएंगे इसमें, तो ध्यान दें ये फ्री होना चाहिए कैम शाफ्ट। इस तरह से इसमें 12 mm का नट है इसमें, और लगा दिया हूँ मैं। और इसके अंदर भी 10 mm का नट लगा दिया हूँ। अब इसका टाइमिंग रोलन लगाता हूँ यहाँ पर, और इसका टैपिट भी एडजस्ट करेंगे और टाइमिंग भी मिलाएंगे इसका। इसमें सेल्फ लगाएंगे, ध्यान दें ये ऑयल सील को नया लगाना है, रबड़ वाला। इस तरह से इसको लगाना है। में ये लग गया दोस्त। इसमें 10 mm का नट लगेगा, ये वाला। तो इसको टाइट कर देता हूँ दोस्त। इसमें टाइमिंग रोलन लगाएंगे दोस्त, इसको ऊपर करना है। इस तरह से इसको मिलाना है दोस्त। इसमें 8 नंबर का नट लगता है। इस तरह से इसको टाइट कर लेते हैं। इसको भी टाइमिंग में मिलाना है दोस्त, टैपिट को भी। इसमें साइड कपले रखना है, ऊपर नीचे कपले नहीं रखना है। इसमें थोड़ा सा साइड कपले भी चल जाएगा। तो इसको मैं टाइट कर लेता हूँ दोस्त। ये हो गया दोस्त, साइड कपले है, ऊपर नीचे कपले नहीं है। ये साइड कपले। नीडल बेरिंग लगाना है दोस्त इसमें, इस तरह से। इसमें इस तरह से इसको बैठाना है दोस्त, वन वे क्लिच को। ये बैठ गया दोस्त।
इसमें मोटा वाला वाशर लगाना है दोस्त, इस तरीके से नीचे में हमका नट लगेगा इसमें। इसको टाइट कर देते हैं। कस आ गया दोस्त, तो इसमें ये लगाएंगे। इस तरह से इसको लगाएंगे दोस्त। इसमें ये बुश रहता है, इस तरीके से इसमें पैकिंग लगाएंगे, पेस्ट लगाएंगे। उसके बाद ये पल्ले को फिटिंग करेंगे, मैग्नेट वाला है। और इसमें न्यूट्रल स्प्रिंग है दोस्त, ये यहाँ पर लगेगा, ये ऐसा। और इसमें बॉन्ड का उपयोग ना करें दोस्त, इसमें ऑयल लगा लेना है। इस तरह से दोस्त ये पैकिंग लग गया दोस्त। इसमें दोस्त पेस्ट लगा लेना है और इस तरह से ये लगेगा। इस तरह से इसको टाइट कर लेना है दोस्त। ये टाइट हो गया दोस्त। अब इसको धीरे से छोड़ देना है दोस्त। अब ये इंजन को बाइक में लगाएंगे तो इसका साउंड सुनाता हूँ दोस्त। इसको लगा लेता हूँ। फाइनल दोस्त ये चालू हो गया। मैं इसका आवाज़ सुनवा दूँ आपको। ये दोस्त ऐसा आवाज़ है इसका, एकदम मक्खन की तरह। मिलते हैं दोस्त अगली वीडियो में अगली नई जानकारी के साथ। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और शेयर करें दोस्त। इसका सीट पूरा फिटिंग करेंगे दोस्त और कस्टमर को देंगे।